नमस्कार मित्रों, मैं योगाचार्य वैद्य राकेश शर्मा अपने YouTube चैनल रोग मुक्ति उपाय विद राकेश शर्मा में आपका स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम एक ऐसा वीडियो लाए हैं जो कि बुज़ुर्गों को और छोटे बच्चों के लिए विशेष लाभकारी है। सर्दियां चल रही हैं। सर्दियों में बच्चों का और बुज़ुर्गों का रेस्पिरेटिव सिस्टम बहुत कमज़ोर हो जाता है। थोड़ी सी ठंड लगने पर ही उनके फेफड़े जकड़ जाते हैं और वो कफ कोल्ड की चपेट में आ जाते हैं। और मैं एक बात बताता हूँ, मैं पूर्ण रूपेण ग्रामीण परिवेश से हूँ। मैंने ग्रामीणों को देखा है कि आज की पोजीशन में 50% ग्रामीण तो ऐसे हैं जो कि अपना अच्छा जीवन जी रहे हैं। 20 से 25% ग्रामीण ऐसे हैं जो जैसे तैसे अपना काम चला सकते हैं, चला लेते हैं, लेकिन सेविंग के नाम पर कुछ नहीं है। लेकिन बड़ी दुखद भरी बात है कि आज भी 20 से 25% ग्रामीण इतनी गरीब हालत में जीवन यापन कर रहे हैं कि यदि कोई बीमार हो जाए तो उनके पास, डॉक्टरों के पास जाने के लिए या दवाई के लिए पैसा नहीं है। अब ऐसी परिस्थिति में वो कैसे हों, कैसे ठीक हों? मेरा YouTube चैनल गरीबों का नाम है, विशेष रूप से। तो देखो, एक हमारे बाबा वैद्य मुंशीलाल जी, बहुत बड़े वैद्य थे मेरे बाबा। उन्होंने जब वो गांव में निकलते थे और किसी वृद्ध को, किसी कमज़ोर व्यक्ति को खाट पर पड़े हुए खांसते हुए देखते थे तो कहता था, जी अब तो इन्हीं सर्दियों में हम चल बसेंगे। बोले नहीं, तो कहते थे कि सौंठ, मिर्च और पीपर इन्हें खाकर जी पर जी पर जी पर। मेरा मतलब ये है कि सौंठ, मिर्च काली पीली से नहीं है, केवल काली मिर्च, पीपल, छोटी पीपल, इनको सम मात्रा में कूट कर, पीस कर चूर्ण बना लें और इसका 2 से 3 ग्राम, 3-3 ग्राम पाउडर सुबह शाम 2 बार गर्म पानी से शहद में चाट लें। छोटे बच्चों को 1 ग्राम, आधा ग्राम दीजिए। बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। रेस्पिरेटिव सिस्टम पर ज़बरदस्त एकदम इफेक्ट करता है चूर्ण। इसे त्रिकुट कहते हैं। यह त्रिदोष नाशक होता है। इसमें कोई ज़्यादा विशेष आपका पैसा पाई खर्च नहीं हो रहा और आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। देखिए, कफगोल्ड से छुटकारा मिल जाएगा। एक और बात बताएं, जिन लोगों को बहुत बड़ी सकसकी चलती है और श्वास भी ढंग से नहीं आता, तो एक काला बांसा और एक पीला बांसा, 2 तरह के बांसे होते हैं। तो गांवों में, बागों की डोलों पर और गांवों में बहुत अच्छी तरह से मिल जाता है काला बांसा। इसके 3-4 पत्ते लेकर इन्हें एक तवे पर गरम कर लें। इसमें थोड़ा सा 2-3 लौंग और 4-5 काली मिर्च डाल दें। बहुत हल्का सा सेंधा नमक छिड़क लें और इसे मुंह में रखकर पान की तरह चूसते रहें। यदि आपने 2 बार भी चूस लिया तो 1 से 2 दिन में ही आपका रेस्पिरेटिव सिस्टम बहुत बढ़िया हो जाता है। कफ निकल जाता है, खांसी उठनी बंद हो जाती है। बहुत बड़ा लाभ होता है। मेरा मतलब यह है कि आप बिना पैसे के और थोड़े से छोटे मोटे प्रयोग हैं, इनके द्वारा घर बैठे ठीक हो सकते हो। पैसा नहीं है तो नहीं, कोई बात नहीं, ठीक जरूर होगे। इसी तरह से आपको आगे भी मेरी वीडियोस मिलती रहें और आपके लाभ के लिए मैं वीडियोस बनाता हूं, तो इसे लाइक करना, शेयर करना और करना ना भूलें। धन्यवाद।